माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म का हमारा पिज़्ज़ा रेडी हो चुका है। अब इसको निकाल के दिखाते हैं आपको इसकी फाइनल लुक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेफ हसन और आप देख रहे हैं टेस्ट बाय हसन। तो आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं जी एक बहुत ज़बरदस्त रेसिपी, चिकन टिक्का पिज़्ज़ा की रेसिपी। बनाना बहुत आसान है, बिल्कुल ईजी तरीका हम आपके साथ शेयर करेंगे। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने ये हाफ के जी के करीब मैदा ले लिया है। कप्स में अगर इसको हम मैयर करें तो तकरीबन 4 कप मैदा बनता है। इसको हमने अच्छे तरीके से छान लिया है। हमारे पास नीम गर्म पानी है, तकरीबन 2 टेबल स्पून हमारे पास कुकिंग ऑयल है और 1 गिलास यहाँ पे अलग से हमने नीम गर्म पानी लिया हुआ है। 1 टीस्पून नमक है हमारे पास और 1 टेबल स्पून शुगर पाउडर है, पिसी हुई जो चीनी होती है उसका पाउडर। इसको बनाना शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं पिज़्ज़े की डो हमने किस तरह से बनानी है। पिज़्ज़ा डो बनाने के लिए सबसे पहले हमने ये यीस्ट ले ली है, इंस्टेंट यीस्ट है। इसको सबसे पहले हमने एक्टिव कर लेना है। ये 1 गिलास के करीब नीम गर्म पानी है हमारे पास। इसके अंदर हम ये एक फुल पैकेट यीस्ट का डाल देंगे। ये देखें, 1 गिलास पानी में हम ये फुल पैकेट यीस्ट का डाल देंगे। यीस्ट डालने के बाद एक मरतबा इसको अच्छे तरीके से इस तरह से मिक्स करेंगे और 5 मिनट के लिए इसको हम छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से एक्टिव हो जाए। अच्छा जी, 5 से 7 मिनट के लिए हमने यीस्ट को एक्टिव होने के लिए छोड़ दिया था। तो अब हमने डो रेडी करनी है। अब इस टाइम पर इसमें हमने 1 टीस्पून नमक और 1 टेबल स्पून ये हमारे पास पिसी हुई चीनी है, ये दोनों चीज़ें मैदे में ऐड कर देंगे। साथ ये तकरीबन 2 टेबल स्पून के करीब हमारे पास कुकिंग ऑयल है, ये इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें ये यीस्ट हम डाल देंगे। अब इसकी हमने एक डो रेडी करनी है, जिस तरह आप आटा गूंथते हैं घर में नॉर्मल, उसी तरीके से। ना ज़्यादा सख्त होनी चाहिए ना ज़्यादा नरम होनी चाहिए। अच्छे तरीके से हाथों की मदद से इसको हमने गूंथ लेना है। इसकी हमने एक डो रेडी कर लेनी है। अच्छा जी, ये देखें मैदे की डो हमने गूंथ ली है अच्छे तरीके से। आप इसको कुकिंग ऑयल लगाना है ऊपर से और साइडों से भी अच्छे तरीके से कुकिंग ऑयल लगाएंगे और इसको हमने कवर करके तकरीबन 1 घंटे के लिए छोड़ देना है ताकि डो हमारी अच्छे से राइज हो जाए। उसके बाद आपको दिखाते हैं, किसी गर्म जगह पे इसको आपने रख देना है कवर करके। अच्छा जी, डो को हमने राइज होने के लिए छोड़ दिया है 1 घंटे के लिए। अब हमने पिज़्ज़े के लिए चिकन रेडी करने हैं। हमने हाफ के जी बोनलेस चिकन ले लिया है, क्यूब्स में इसको कट कर लिया है। हाफ के जी हमारे पास चिकन है। तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब हमारे पास लहसुन अदरक का पेस्ट है। तकरीबन 2 टेबल स्पून के करीब हमारे पास ये दही है, फेंटा हुआ दही। मसालों में जो चीज़ें जाएंगी वो भी आपको दिखाते हैं। हाफ टी स्पून नमक है, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स है, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर है, सुर्ख मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर है, 1/4 टी स्पून ब्लैक पेपर है, काली मिर्च, और तकरीबन 1 टी स्पून के करीब हमारे पास टिक्का मसाला है, क्योंकि हम चिकन टिक्का फ्लेवर का पिज़्ज़ा बनाएंगे। तो ये सारे मसाले इस टाइम पर इसमें ऐड कर देंगे चिकन में। साथ ये दही इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही हम ये लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। सारी चीज़ें ऐड करने के बाद इसको अब अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लेना है। अच्छा जी, चिकन को हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। एक चीज़ हमने इसमें और ऐड करनी है, तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब कुकिंग ऑयल। ये हम आपको पहले बताना भूल गए थे, तो इस टाइम पर भी आप इसे ऐड कर सकते हैं। इसको ऐड करने के बाद एक मरतबा अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको हमने आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि अच्छे से चिकन हमारा मैरिनेट हो जाए। उसके बाद आपको दिखाते हैं इसको हमने किस तरह से रेडी करना है। अच्छा जी, चिकन को हमने आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। चिकन हमारा अच्छे तरीके से मैरिनेट हो चुका है। इस टाइम पर हमने एक पैन ले लिया है। पैन में तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। 1 या 1.5 टेबल स्पून हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और साथ ही हम ये सारा चिकन भी इसमें ऐड कर देंगे। चिकन ऐड करने के बाद अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे और 1 से 2 मिनट के लिए हमने यहाँ पर इसको फ्राई करना है चिकन को। अच्छा जी, तकरीबन 1 से 2 मिनट हमने चिकन को फ्राई कर लिया है। इस टाइम पर इसको हम कवर कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे तकरीबन 8 मिनट के लिए इसको हमने कुक कर लेने कवर करके। उसके बाद आपको दिखाते हैं इसका हमने क्या करना है। तकरीबन 8 मिनट के लिए हमने चिकन को कुक कर लिया है। देखें, कोई इसमें हमने एक्स्ट्रा पानी वगैरह नहीं डाला। ये अपने पानी में ही चिकन हमारा अच्छे तरीके से पक चुका है। ये जो पिज़्ज़े की टॉपिंग होती है हमारी बन के रेडी हो चुकी है। इस टाइम पर हमने फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसको हमने एक अच्छा सा स्मोकी सा फ्लेवर देने के लिए इसके सेंटर में ये रख देंगे। ये देखें, छोटा सा एक कोयला है, इसको हमने अच्छे तरीके से जला लिया था पहले ही। हमने जब चिकन रेडी करने लगे थे इसको हमने चूल्हे में रख दिया था। कोयला हमारा अच्छे तरीके से जल चुका है। 1 टीस्पून के करीब इसके ऊपर हम ये कुकिंग ऑयल डालेंगे और ऊपर से कवर कर देंगे ताकि अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर इसमें आ जाए। 2 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। फ्लेम हमारी बंद है। तकरीबन 2 मिनट के लिए हमने इसको कोयले का दम दे दिया था। इसमें अच्छा सा बारबेक्यू स्मोकी फ्लेवर आ चुका है। चिकन हमारा रेडी हो चुका है। अब पिज़्ज़ा बनाते हैं और आपको दिखाते हैं। तकरीबन 1 घंटे के लिए हमने डो को रख दिया था। डो हमारी अच्छे तरीके से राइज हो चुकी है। ये देखें इस तरह से अब इसमें से सारी हवा निकाल लेंगे और इस बर्तन से हमने डो को निकाल के
किचन काउंटर पे ले आने। अच्छा जी, डो को हम किचन काउंटर पे ले आए हैं। थोड़ा सा नीचे खुश्क मैदा लगाएंगे और इसको हमने 1 से 2 मिनट अच्छे तरीके से मसलना है। इस जगह पे अच्छे तरीके से हम इसको मसलेंगे। डो को हमने एक बार फिर अच्छे तरीके से मसल लिया है। अब इसको हमने इक्वली कट कर लेने हैं। 2 मीडियम साइज़ के हमने इससे पिज़्ज़े बनाने हैं। हाफ़ के जी हमारे पास मैदा था तो उससे हम 2 मीडियम साइज़ के पिज़्ज़ा बना सकते हैं। अच्छे तरीके से इसके अब हम पेड़े बना लेंगे 2। अच्छा जी, ये देखें 2 पेड़े हमने एक ही साइज़ के बना लिए हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा हम ये खुश्क मैदा डाल देंगे और 5 मिनट के लिए इनको यहाँ पर रेस्ट दे देंगे। उसके बाद आपको दिखाते हैं। तकरीबन 5 मिनट के लिए हमने पिज़्ज़े के पेड़े को रेस्ट दे दी थी। अब इसको हमने बेल लेना है। थोड़ा थोड़ा खुश्क आटा लगाएंगे और इसको हमने बेल लेना है। ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए, दरमियाना सा हम इसे बेलेंगे। ये देखें इस तरह से घुमाते हुए इसको हमने बेल लेने। अच्छा जी, ये देखें डो को हमने अच्छे तरीके से बेल लिया। जितनी हमें मोटाई चाहिए थी उतनी हमने रख दी है इसकी। अब इसको हम पिज़्ज़ा पैन में शिफ्ट करते हैं। ये इसको हमने अच्छे तरीके से ग्रीस कर लिया है। पैन ट्रे कुछ भी आप ले सकते हैं। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो घर में स्टील की या कोई भी ऐसी प्लेट वगैरह भी आप लेके उसको भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम इसको शिफ्ट कर देंगे, ये देखें, और इसको अब हमने सेट करना है इसके अंदर। डो को इसमें हमने अच्छे तरीके से सेट कर दिए। साइडों से इस तरह से इसको प्रेस करेंगे और इसको बिल्कुल बराबर हमने सेट करना है। हर साइड से डो हमारी बराबर होनी चाहिए। इस तरह से इसकी सेटिंग करेंगे। बहुत इजी तरीका है। महंगे रेस्टोरेंट के पिज़्ज़े आप लोग खाते हैं, उतने पैसों में आप लोग 4 पिज़्ज़े खा सकते हैं घर में बना के। तो तरीके को आप लोग ज़रूर फॉलो किया करें। यह तरीका ही होता है, हर किसी का अपना अपना तरीका होता है, हर रेस्टोरेंट वालों का अपना तरीका होता है। ये देखें अच्छे तरीके से हमने इसकी सेटिंग कर दी है। इसी की साइडों में हम अगर कबाब रख दें, सीख कबाब, तो वो कबाब क्रस्ट बन जाएगा, क्राउन क्रस्ट बन जाएगा। जो बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। अब इसकी सेटिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं। डो को हमने अच्छे तरीके से सेट कर लिया है। इस टाइम पर इसमें हम थोड़े से सुराख कर देंगे, ये एक फोक की मदद से, कांटे की मदद से, ताकि अच्छे से राइज हो हमारी डो। ये हमने इसके अंदर कांटे से इस तरह से थोड़े से सुराख कर लेने हैं। इस टाइम पर आप इसको 15 से 20 मिनट के लिए प्रूफिंग के लिए भी रख सकते हैं। डो आपकी मजीद राइज हो जाएगी। तो हम आपको क्योंकि दिखा रहे हैं तो इसको हम इसी टाइम पे रेडी करेंगे। ये हमारे पास पिज़्ज़ा सॉस है, ये भी हमने खुद बनाया है। इसकी रेसिपी इसलिए नहीं शेयर की, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, आप लोग बोर हो जाते हैं, वीडियो को स्किप कर देते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने टमाटरों के पेस्ट में 1 टेबल स्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून के करीब गार्लिक, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, नमक वगैरह, ये सारी चीज़ें डाल के 5 मिनट के लिए इसको पका लिया है 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल के। तो ये हमारी होममेड ज़बरदस्त किस्म की पिज़्ज़ा सॉस बन के रेडी हो चुकी है। ये हमारे पास चिकन है और कुछ वेजिटेबल्स हैं, ऑलिव्स वगैरह, जो कुछ आप इस पर लगाना चाहते हैं वो आपकी मर्जी है। सबसे पहले हम इसके ऊपर ये पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे इस तरह से अच्छे तरीके से, हर साइड पे हमने लगानी है। अच्छा जी, अच्छे तरीके से हमने इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगा दी है। इस टाइम पर इसमें हम ये चिकन ऐड कर देंगे। जो चिकन हमने रेडी किया था, इसकी मुकम्मल रेसिपी आपके साथ हमने शेयर की है। ये सारा चिकन इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे। चिकन वगैरह जितना आप इसमें डालना चाहते हैं, जितना आपको पसंद है, तो उस हिसाब से आप इसमें डाल सकते हैं। सेटिंग थोड़ी सी कर लेंगे चिकन की, कि हर साइड पे चिकन का पीस होना चाहिए। ये देखिए, इसके बाद इसमें हमने मेन चीज़ ऐड करनी है। जो इसकी मेन चीज़ है वो है जी चीज़। ये हमारे पास मोज़रेला और चेडर चीज़ मिक्स है। ज़्यादा इसमें चेडर है, थोड़ी सी इसमें मोज़रेला चीज़ है। ये इस टाइम पर इसमें हम ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से फैलाते हुए। हर तरफ चीज़ होनी चाहिए तो फिर अच्छा पिज़्ज़ा आपका बनेगा। ये देखें इस तरह से। अच्छा जी, चीज़ ऐड करने के बाद इसके ऊपर हमने थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दी है और थोड़ा सा ऑरिगेनो अगर आपके पास अवेलेबल है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। अब इस टाइम पर इसमें हम कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। ये थोड़ी सी शिमला मिर्च है बारीक कटी हुई, और प्याज है। ये दोनों चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे। पिज़्ज़ा हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको बेक करते हैं और आपको दिखाते हैं। अच्छा जी, ये देखें 15 मिनट के लिए हमने अवन को प्री हीट कर लिया है। 200 डिग्री पे इसको रखा है। ये पिज़्ज़े वाले ऑप्शन पे इसको रखा है और 15 मिनट के लिए हमने इसको प्री हीट कर लिया है। अब इसमें हमने पिज़्ज़ा रखना है। ये देखें अवन के अंदर एक स्पेशल जगह बनी हुई है पिज़्ज़े के लिए। इस टाइम पर इस ट्रे को हम इसमें रख देंगे। ये देखें, अब इसको हमने बंद कर देना है और 12 मिनट के लिए इसको हमने बेक कर लेना है 200 डिग्री पे। अच्छा जी, ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म का हमारा पिज़्ज़ा रेडी हो चुका है। अब इसको निकाल के दिखाते हैं आपको इसकी फाइनल लुक। अच्छा जी, ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म का हमारा चिकन टिक्का पिज़्ज़ा बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त यूनिक रेसिपी हमने आपके साथ शेयर की है। इस टाइम पर इसकी हमने कटिंग कर लेनी है। सबसे पहले इसको सेंटर से कट कर लेंगे। ये देखिए, इसकी डो इतनी ज़बरदस्त सॉफ्ट और क्रिस्पी है ना कि आपको बता नहीं सकते।
अंदर से ये सॉफ्ट है और ऊपर से क्रिस्पी है। ये देखें, इस तरह से हम इसकी कटिंग करेंगे। अच्छा जी, ये देखें ज़बरदस्त किस्म का पिज़्ज़ा हमारा बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे इंशाल्लाह फिर किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।